Good morning, friends. In the last video, we have learned the introduction of 4 P's of marketing mix, that is product, price, place and promotion. Now we will study the first P of marketing mix, that is product, in detail. Product is a mixture of tangible and intangible features which can be exchanged for a value in order to satisfy customer needs. प्रोडक्ट केवल फिजिकल अपीयरेंस नहीं होता, उसके फीचर्स नहीं होते, बल्कि उसके सभी इनटेंजिबल फीचर्स भी इंक्लूड होते हैं, जैसे द बेनिफिट्स ऑफ द प्रोडक्ट, द गुडविल ऑफ द प्रोडक्ट, द गुडविल ऑफ द कंपनी इन द मार्केट इज ऑल्सो एसोसिएटेड विद द प्रोडक्ट. सो इस प्रोडक्ट को से आप कस्टमर की नीड एंड वॉन्ट सेटिस्फाई कर सकते हैं और बदले में आपको मनी और मनीज वर्थ मिलती है. So product is anything of value which is offered to a market to satisfy customer needs and wants. Now a product may satisfy 3 types of benefits. For example, car provides, the first is functional benefit. With the use of car, you can go from one place to another, so it is a means of transportation. The second is psychological benefit. You have purchased car of a particular company. The brand image of the car will satisfy the prestige and esteem need of the person. The third is social benefits. If you have some types of amenities available, then you are accepted from a group. You are a part of society. Now we start with branding. Branding is an important marketing and communication tool to stimulate recognition. When a product, service, person or place is branded, it gives importance and recognition to that person, service, place or the product. Now, branding can be for marketing activities, for advertising activities, for the business activities. There are different types of brands given by manufacturer, middleman, family, individual. जैसे कुछ families बहुत famous होती है, हम कहते हैं ये royal family है. If a person belongs to that family, the person has goodwill in the market. इसी तरह individual brand होती है और ऐसे ही persons brand ambassadors के रूप में लिए जाते हैं. On the basis of area also we have brands like local brand, national brand, international brand. Branding सबसे पहले livestock के लिए start हुई, जिसमें a person can differentiate his cattle from another person's cattle. इसके लिए एक hot iron image का use किया जाता था, जिसे burn करके animal की skin पर एक image बनाई जाती थी, ताकि यह लोग अपने कैटल्स को डिफ्रेंशिएट्स कर सके. नाउ ब्रांडिंग इज द प्रोसेस ऑफ गिविंग नेम, साइन, सिंबल टू अ प्रोडक्ट इज कॉल्ड ब्रांडिंग. ब्रांडिंग में हम अपने प्रोडक्ट को एक अलग नाम, साइन या सिंबल देते हैं. यदि हम यह ब्रांडिंग नहीं करेंगे तो हमारा प्रोडक्ट जेनरिक नेम में सेल होगा, जैसे फैन, ट्यूबलाइट, पेन. यदि हम ब्रांड नेम देते तो हमारे प्रोडक्ट का एक नाम होगा, जैसे उषा फैन, बजाज फैन, सेलो पेन, रोटोमैक पेन. नाउ इट विल बी पॉसिबल टू डिफ्रेंशिएट योर प्रोडक्ट फ्रॉम कॉम्पिटिटर्स प्रोडक्ट एंड टू प्रमोट योर प्रोडक्ट इजीली. योर प्रोडक्ट कैन बी रिकग्नाइज्ड बाय कस्टमर्स. नाउ देयर आर इम्पॉर्टेंट टर्म्स रिलेटेड टू ब्रांडिंग. द फर्स्ट इज ब्रांड. Brand is a name, sign, design or some combination of them which is used to identify a product, differentiates it from competing product. Brand name में एक नाम भी होता है, कोई sign होता है, special letters, font होते हैं, design होते हैं, कोई picture होता है. इन सभी का combination brand कहलाता है, जो आपके product को competitors के product से अलग करता है. Brand is a comprehensive term which has two important components, the brand name and brand mark.
Now, what is brand name? It is the verbal or the spoken part of a brand. ऐसा part जिसे आप read कर सके, जैसे Maggie, Nescafe, Tata, LG, etc. Now, brand mark. Non-utterable. You can't pronounce this mark, but it can be recognized by sign, symbol, color, etc. Means एक special font size use किया जाता है. For example, Star of Mercedes, Gattu of Asian Paints, Devil of Onida, etc. Now, trademark. Legal protection given to a brand. Brand को यदि आप रजिस्टर कर लेते हैं तो वह आपका ट्रेडमार्क बन जाता है. फिर कोई भी दूसरी फर्म आपका कॉम्पिटिटर सेम ब्रांड को यूज नहीं कर सकता. यदि वे ऐसा करते हैं तो यह पनिशेबल ऑफेंस होगा. लेकिन यदि आप अपने ब्रांड नेम ब्रांड मार्क को रजिस्टर नहीं करते तब कोई भी पर्सन सेम ब्रांड नेम और ब्रांड मार्क यूज कर सकता है. Now we learn advantages of branding to marketers. The first is it helps in product differentiation. Branding के कारण एक marketer अपने product या service को competitors के product और service से differentiate कर सकता है. It helps the marketer to secure and control the market. The second is helps in advertising and display programs. यदि हमारे प्रोडक्ट का कोई ब्रांड नेम नहीं होगा तो हम उसे जेनरिक नेम से सेल करेंगे, जैसे टूथपेस्ट, फैन, पेंसिल. लेकिन इसमें कस्टमर हमारे प्रोडक्ट को हमेशा आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा. सो ब्रांड नेम हेल्प्स द मार्केटर टू एडवर्टाइज द प्रोडक्ट, टू डिस्प्ले द प्रोडक्ट इन सुपरमार्केट एंड डिपार्टमेंटल स्टोर. द थर्ड इज डिफरेंशियल प्राइसिंग. जो ब्रांड मार्केट में स्टैब्लिश हो जाती है उसके लिए मार्केटर हाई प्राइसेस भी सेट कर सकता है और कंज्यूमर उसे प्रिफर भी करते हैं. सो देयर मे बी डिफरेंस इन प्राइसेस ऑफ कॉम्पिटिटर्स प्रोडक्ट बिकॉज ऑफ ब्रांडिंग. द फोर्थ इज इन इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू प्रोडक्ट. जब कोई ब्रांड स्टैब्लिश हो जाती है तो उस ब्रांड नेम के साथ मार्केटर दूसरे प्रोडक्ट्स भी इंट्रोड्यूस करता है ताकि उसकी एडवर्टीजमेंट कॉस्ट भी कम हो और उस प्रोडक्ट को कंज्यूमर एक्सेप्टेंस भी जल्दी मिले. जैसे मैगी ब्रांड फेमस हो गई तो मैगी नूडल्स के साथ मैगी सूप, मैगी सॉसेज, मैगी मसाला भी इंट्रोड्यूस हुआ. इसी तरह नेस्ले इंडिया लिमिटेड ने मैगी के साथ साथ नेस्कैफे क्लासिक, नेस्कैफे सनराइज प्रीमियम भी इंट्रोड्यूस किया. नाउ वी लर्न एडवांटेजेस ऑफ ब्रांडिंग टू कस्टमर्स. द फर्स्ट इज हेल्प्स इन प्रोडक्ट आइडेंटिफिकेशन. हर ब्रांड का एक डिफरेंट डिजाइन, कलर, लेटर्स होते हैं तो कई बार हम कलर देख के ही ब्रांड को आइडेंटिफाई कर लेते हैं. सो द कंज्यूमर नीड नॉट वेस्ट टाइम इन सर्चिंग फॉर द प्रोडक्ट. Because of branding, he is able to identify it easily. Now, the second is ensures quality. कई बार हम ब्रांड नेम के साथ प्रोडक्ट की क्वालिटी को अटैच करते हैं. यदि ब्रांड नेम स्टैब्लिश है, फेमस है, इसका मतलब उस प्रोडक्ट की क्वालिटी भी बहुत अच्छी होगी. और यदि क्वालिटी में कुछ डिफरेंस आता है तो कस्टमर्स मार्केटर या मैन्युफैक्चरर के पास कंप्लेन भी कर सकते हैं. द थर्ड इज स्टेटस सिंबल. कुछ ब्रांड्स का गुडविल इतना ज़्यादा होता है कि वह स्टेटस सिंबल बन जाता है, जैसे हल्दीराम, मर्सिडीज एक्सेट्रा. नाउ वी लर्न कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड ब्रांड नेम. किसी भी मार्केटर को ब्रांड नेम सिलेक्ट करने से पहले बहुत अलर्ट रहना चाहिए, क्योंकि यदि प्रोडक्ट एक बार लॉन्च हो गया तो ब्रांड नेम चेंज करना बहुत मुश्किल है. So, we should know the good qualities of a brand name. First is simple and easily pronounceable. आपका ब्रांड नेम ऐसा होना चाहिए जो बहुत ही सिंपल है, जो इजीली प्रोनाउंस हो सकता है, जिसे याद रखा जा सकता है, जैसे सर्फ, लक्स, वीआईपी, पॉन्ड्स, बबूल, ग्रीन, वीन, एक्सेट्रा. The second is suggestive. ब्रांड नेम उसके फीचर्स, क्वालिटीज, बेनिफिट्स को सजेस्ट करे, ऐसा होना चाहिए. जैसे रिचक पापड़ सजेस्ट द टेस्ट ऑफ पापड़, सोना चांदी च्यवनप्राश सजेस्ट द बेनिफिट्स ऑफ दिस च्यवनप्राश, इन द सेम वे बूस्ट कंफर्ट एक्सेट्रा.
थर्ड इज डिस्टिंक्टिव, मीन्स ब्रांड नेम सबसे अलग होना चाहिए, जैसे लिरिल, स्प्राइट, सफारी एक्सेट्रा। द फोर्थ इज अडेप्टेबल, इसका मतलब ब्रांड नेम आपकी पैकेजिंग लेबलिंग पर आसानी से फिट होना चाहिए, एडवर्टीजमेंट करने के लिए इसमें कन्वीनियंस होना चाहिए, जैसे पर, किटकैट, डेयरी मिल्क। अब यह प्रोडक्ट डिफरेंट क्वांटिटी में भी आता है, यदि आपकी क्वांटिटी कम है, स्मॉल साइज है, तब भी यह ब्रांड नेम उस पर फिट होना चाहिए। द फिफ्थ इज वर्सेटाइल, वर्सेटाइल मीन्स सेम ब्रांड नेम के अंदर हम बहुत सारे डिफरेंट वैरायटीज ऑफ प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस कर सके, ऐसा ब्रांड नेम होना चाहिए, जैसे गोदरेज, एलजी, सैमसंग, अमूल। अब इन्हीं इन सभी ब्रांड नेम में बहुत सारे प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस हुए हैं। द सिक्स्थ इज लीगल प्रोटेक्शन, यदि आप अपने ब्रांड नेम को रजिस्टर करवा लेते हैं तो वह आपका लीगल राइट बन जाता है, इनटेंजिबल राइट बन जाता है, जिसे कोई भी दूसरा पर्सन या फर्म यूज नहीं कर सकता। तो आपका ब्रांड नेम पहले से किसी और ने यूज नहीं किया है, ऐसा होना चाहिए, जैसे डाबर, पतंजलि, बीकाजी एक्सेट्रा। द लास्ट इज स्टेइंग पावर, इट मीन्स द ब्रांड नेम कैन एग्जिस्ट इन द मार्केट फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, जैसे बाटा, टाटा, फिलिप्स एक्सेट्रा। आई होप यू हैव अंडरस्टूड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ गुड ब्रांड नेम। If you like this video, like, share and subscribe my channel. Thank you.